हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने ऑर्डर किया एक लैडर जो कि 5 स्टेप लैडर है और ये एल्युमिनियम का है। ये पोर्टेबल है। इसको आप अपने घर पे, शॉप पे या कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। ये अप टू 150 केजी होल्ड कर सकता है और ये बहुत पोर्टेबल है और इसकी 5 ईयर की वारंटी है। तो अगर आप भी अपने घर के लिए या अपनी शॉप के लिए कहीं के लिए परचेज़ करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। थैंक यू।